Hello everyone, Assalamu alaikum. This is your instructor Umar Khan and you are watching support and revision videos for O Levels Islamiyat 2058. Our today's section is First Islamic Community, and to be specific, the topic we are going to cover in today's class will be grandsons of Prophet, peace be upon him, Imam Hassan and Imam Hussein. Some points are similar in these personalities with minor differences, so I have prepared a comparative simultaneous outline. Imam Hassan was born in 3rd AH and Imam Hussain was born in 4th AH. Ek saal chote the unse parents, Hazrat Fatima and Hazrat Ali. And even their afterbirth rituals, all of these four rituals were performed by Prophet, peace be upon him. Kaan mein azan dena, giving something sweet to child, most probably honey. Akika, which is, you know, sacrifice, and name Hassan. Aur idhar jo hai Imam Hussain ki bhi pehli teen cheez hai aur unko jo hai naam diya gaya tha Hussain. All of this was done by Prophet, peace be upon him. This indicates Prophet's special love and attention towards these two. They both were very much attached with Prophet. Wo wale incidents hum batayenge ke the way Prophet, peace be upon him, would play with them, and they both got exemplary upbringing. You can imagine that if someone's father is Hazrat Ali, mother is Hazrat Fatima, grandfather is Prophet Muhammad, peace be upon him. Grandmothers are like Hazrat Aisha, Hazrat Sauda, Hazrat Hafsa, Hazrat Umm Salma. So you can imagine the level of upbringing these kids had. Incident of Mubahala. Mubahala, aapko pata hoga ke this used to be a tradition that when there was a deadlock in conversation, people of 6th and 7th century, they would come up with an idea that they would bring their families and they would curse each other, that if I'm wrong, me along with my family will be destroyed, and if I'm right, my opponent's family will be destroyed by the wrath of God. So Prophet, peace be upon him, was challenged by the Christians of Najran for this Mubahala. First he refused, but then he agreed and he brought his family members, and they were Hazrat Fatima, Hazrat Ali, Imam Hassan and Imam Hussain. They are also called the people of cloak, because Prophet ne inko ek chadar mein cover kar liya tha. So this is a symbolic expression of their special status and Prophet's special attention and love towards these people. Prophet, peace be upon him, died in 11th AH, 632. Ab uske baad jo hai, first three caliphs ke time mein, especially jab Hazrat Usman ka aapne padha hoga caliphate mein, ke Hazrat Usman was martyred by the rebels, and these rebels besieged his house for a few days, and during last two or three days they even cut the supply of water and food. Imam Hassan and Hussain made sure that he gets the food, and they even protected him and guarded him on his front gate by the rebels. अब हम थोड़ा सा इमाम हसन की बात करते हैं. ड्यूरिंग द कैलिफेट ऑफ हजरत अली, बिकॉज ऑफ हिज एक्सेप्शनल मैनेजमेंट स्किल्स, हजरत अली अपॉइंटेड इमाम हसन एज द सुपरवाइजर ऑफ ट्रेजरी. ही वॉज एडवाइजर ऑफ हजरत अली. देर आर सो मेनी बुक्स इन विच देर आर सम नरेशंस रिकॉर्डेड इमाम हसन गिविंग सजेशंस टू इमाम अली, बिकॉज ही वॉज वेरी मेच्योर एज कम्पेयर टू हिज एज ग्रुप. बैटल ऑफ कैमल, आई एम नॉट गोइंग टू गो इन डिटेल्स, बिकॉज दैट is a separate topic of caliphate. वो अगर आपने पढ़ा हुआ है तो फिर आपको ये समझ में आएगा. The battle of Camel, which was a civil war, it was fought against Hazrat Aisha over the dispute of retaliation of Usman. So usme Imam Hassan was given this duty to go to Kufa and mobilize people. ये जो इसमें arrow बना हुआ है इसका मतलब है कि the same goes for Imam Hussain. Battle of Siffin and Nahrawan में भी इन्होंने दोनों ने participate किया, Imam Hassan ने भी और Imam Hussain ने भी. When Hazrat Ali got martyred, Hazrat Imam Hassan got two designations. First of all, he became the second Imam among 12 Imams according to Shia Muslims. Aur agar hum caliphate wali sequence mein dekhe, so he became fifth caliph after the demise of Hazrat Ali, but that was for very short duration. That was just for 6 months. Acha, aapko ye maloom hai ki when Imam Hassan became caliph, there were two parallel caliphates. Most part of Islamic Empire was under Hazrat Ali, तो वो वहाँ से होके Imam Hassan को मिल गया. And Syria and Egypt were under Amir Muawiyah.
So Imam Hassan did not approve this divide, and he had some communication with Amir Muawiyah, and he surrendered his caliphate conditionally. And Amir Muawiyah became the undisputed caliph of whole Islamic Empire. This idea of surrendering the caliphate was opposed by Imam Hussein. Unfortunately, he was poisoned by his own wife. Talking about Imam Hussein was poisoned by his own wife, जौदा बिनते अशस. अच्छा, अशस जो है वो हजरत अली का पुराना दुश्मन था. ठीक है, तो मोस्ट प्रॉबली जौदा ने अपने बाप की दुश्मनी का बदला लेने के लिए शायद इमाम हुसैन को पॉइजन किया. एंड ही गॉट मार्टर्ड एंड हिज ग्रेव इज इन जन्नतुल बकी. एंड वी आर गोइंग टू मेंशन सम कोट्स ऑफ प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम अबाउट हिम, जस्ट लाइक द मोस्ट फेमस वन दैट हसन एंड हुसैन आर द लीडर्स ऑफ यूथ इन पैराडाइज. यहाँ से अब शुरू होता है विद मार्टिरडम ऑफ इमाम हसन. इमाम हुसैन बिकेम द थर्ड ऑफ 12 इमाम्स, लेकिन कैलिफेट जो है वो अमीर मुआविया के बाद किसके पास चली गई? यजीद के पास चली गई. नाउ यजीद स्टार्टेड प्रेशराइजिंग इमाम हुसैन फ्रॉम डे वन, और इसने इमाम हुसैन को बहुत पहले दिन से तंग करना शुरू कर दिया. एंड ही पुश्ड इमाम हुसैन टू एक्सेप्ट द कैलिफेट ऑफ यजीद. ही इवन ऑर्डर्ड गवर्नर ऑफ मदीना टू आस्क टू कंपेल इमाम हुसैन टू गिव द प्लेज, टू टेक द प्लेज ऑफ यजीद कैलिफेट. जो उन्होंने मना किया, जाहिर सी बात है कि भाई हाउ कुड आई एक्सेप्ट यू एज कैलिफ. अच्छा, मक्का में यजीद का इन्फ्लुएंस थोड़ा कम था, सो इमाम हुसैन माइग्रेटेड टू मक्का. एंड मक्का जाने के बाद ही स्टार्टेड रिसीविंग लेटर्स फ्रॉम कूफा. कूफा खास कर क्यों? बिकॉज हजरत अली हैड मूव्ड हिज कैपिटल फ्रॉम मदीना टू कूफा. सो हजरत अली ने अपने ज़िंदगी का आखिरी टाइम जो है वो कूफा में गुजारा था. वहाँ उनकी बहुत फैन बेस थी, बहुत ज़्यादा, सब जगह थी लेकिन कूफा में थोड़ी ज़्यादा थी कंपैरेटिवली. एंड ही स्टार्टेड रिसीविंग लेटर्स दैट वी डू नॉट अप्रूव द लीडरशिप ऑफ यजीद एंड कम जॉइन अस, वी विल रिबेल अगेंस्ट यजीद एंड वी विल सेलेक्ट यू एज आर कैलिफ. 1, 2, 3, 100,000, 5,000, 10,000, 15. ही गॉट 18,000 लेटर्स फ्रॉम कूफा इन्वाइटिंग हिम. क्या क्या लिखा हुआ था लेटर्स में? देयर हेट फॉर यजीद होती थी उन लेटर्स में, इन्विटेशन टू लीड द रिवोल्ट अगेंस्ट यजीद, एंड प्रॉमिस टू सपोर्ट होता था उसमें. अभी भी इमाम जो है वहाँ पे डायरेक्ट नहीं गए, बट बल्कि ही सेंट हिज कजन मुस्लिम बिन अकील टू चेक कि ये सब क्या है. एज सून एज मुस्लिम बिन अकील रीच्ड कूफा, ही वॉज गिवन अ वार्म वेलकम. एंड द गवर्नर कुड नॉट कंट्रोल द सिचुएशन एंड द सिचुएशन गॉट आउट ऑफ हिज कंट्रोल बिकॉज द होल सिटी केम आउट एंड दे वर चेंटिंग स्लोगन्स अगेंस्ट यजीद एंड इन फेवर ऑफ इमाम हुसैन. तो मुस्लिम बिन अकील ने ये सारी सिचुएशन देख के ही सेंट अ ग्रीन सिग्नल टू इमाम हुसैन कि वो लेटर्स बिल्कुल सच्चे हैं, यू कैन कम टू कूफा. एंड सडनली इधर से उन्होंने ये लेटर भेजा इमाम हुसैन को कि ऑल गुड, और इधर से यजीद ने गवर्नर चेंज कर दिया एंड ही अपॉइंटेड उबैदुल्ला बिन जियाद. उबैदुल्ला बिन जियाद वॉज सिंबल ऑफ ईविल, शैतान बिल्कुल, मतलब इंसान की शक्ल. उसने पूरी सिचुएशन को कंट्रोल किया. ही थ्रेटन्ड सम पीपल, ही ब्राइब्ड सम पीपल, ही इम्प्रिजन्ड सम पीपल, और उसने क्रैक डाउन लॉन्च कर दिया, और पूरी जो इमाम हुसैन की सपोर्ट थी कूफा में उसको इसने क्रश कर दिया. और थोड़ी देर पहले जो पूरा शहर मुस्लिम बिन अकील को रिसीव करने के लिए आया था, एंड मुस्लिम बिन अकील केप्ट नॉकिंग द डोर्स एंड नो वन कुड प्रोटेक्ट हिम, एंड He died fighting the forces of Ubaidullah bin Ziyad bravely and courageously, but he got martyred. No one even informed about the martyrdom of Muslim bin Aqil to Imam Hussein. And when Imam Hussein was leaving from Kufa, senior companions opposed this idea. उन्होंने कहा कि ये बात गलत है, और you cannot trust the people of Kufa. And बट स्टिल, क्योंकि अब अगर इमाम हुसैन के परस्पेक्टिव से भी हम देखें तो ही हैड रिसीव्ड सो मैनी इन्विटेशंस, एंड लाइक ही हैड इवन ग्रीन सिग्नल बाय हिज ओन कज़न के सब कुछ ठीक है आप आ जाएं, तो उन्हें भी, उनकी तरफ से भी हम ये नहीं कह सकते कि वो उन्होंने जानते बूझते वैसा किया होगा. बट ही हैड टू डू इट बिकॉज वन वे और अनदर अल्टीमेटली यजीद ने इन्हें मक्का में भी तंग करना था, तो इट्स बेटर कि वो आपको यहाँ पर आके तंग करे, आप उसके खिलाफ कुछ करें. So finally, when he was on the way to Kufa, he received the news of martyrdom of Muslim bin Aqil.
अच्छा, अकॉर्डिंग टू सम नरेशंस इमाम हुसैन लेफ्ट फ्रॉम मक्का अलोंग विद 4 to 5,000 6,000 पीपल, डिफरेंट नरेशंस हैं, इसमें बड़ा डिस्प्यूट है इन इंसिडेंट्स में। तो इमाम हुसैन इन्फॉर्म्ड एवरीवन कि भाई देखो ये हालात है, इनिशियली व्हेन यू जॉइंड मी यू आर एक्सपेक्टिंग ह्यूज सपोर्ट फ्रॉम कूफा, बट नाउ आई विल बी गोइंग टू कूफा एंड आई डू नॉट एक्सपेक्ट एनी सपोर्ट बिकॉज इट हैज़ बीन टेकन ओवर बाय द फोर्सेज ऑफ यजीद एंड द पीपल दे हैव stepped back. तो अब जो भी सुबह तक ठहरना चाहे वो ठहर सकता है, एंड इफ एनीवन वांट्स टू लीव ना उस पर अल्लाह की तरफ से कोई पनिशमेंट होगी ना मेरी तरफ से भी कोई पनिशमेंट होगी। जाते हुए इमाम हुसैन ने जो प्लेज ली थी कि भाई यू विल सपोर्ट मी इन एनी सर्कमस्टांसेस, उसको इमाम हुसैन ने खुद डिसॉल्व कर दिया कि इफ यू वांट टू लीव आप जा सकते हो बिकॉज आई कैन नॉट टेक यू टू बी स्लॉटर्ड बाय द फोर्सेस, मैं तुम्हें सच बताना चाहता हूँ। And the very next morning, Imam Hussain was left with 72 people, close family and friends. And then we are going to talk about incident of Karbala, जिसकी वजह से तो बहुत सारी details हैं, लेकिन अब क्योंकि हम biography of Imam Hassan and Hussain कर रहे हैं, तो यहाँ पे इसकी इतनी details में हम नहीं जाएंगे। They were besieged in the ground of Karbala for 10 days, shortage of water, उन्होंने पूरे Euphrates River के साथ जो है army खड़ी कर दी थी ताकि ये लोग पानी access ना कर सकें। Imam Hussain even delivered a final speech in which he tried to invite the people, the soldiers of Yazid's army. लेकिन उस तरफ से कहते हैं कि जब इमाम हुसैन अपनी स्पीच कर रहे थे वहां से किसी ने तीर चला के मारा जो जमीन पे आके गिरा, मतलब दिस वॉज अ मैसेज कि अब बात ही होगी। एंड इमाम हुसैन वॉज गिवन जस्ट टू ऑप्शन, प्लेज ऑफ यजीद्स कैलिफेट, या तो कैलिफेट यजीद की एक्सेप्ट कर लें या फिर डेथ। इमाम हुसैन चोज एंड प्रेफर्ड डेथ ओवर ह्यूमिलिएशन, and he set a very high standard for generations to come, not just Muslims, for anyone, that if you want to work hard, if for the betterment of people, and if you want to stand up against justice, and you do not have any resources, you don't need to be afraid. You just have to do whatever it takes to stand up against injustice and fight for justice. So martyrdom of Imam Hussain, and that was 10th Muharram. जुलजनाह का जो कॉन्सेप्ट है वो बेसिकली ये है, जुलजनाह का मतलब होता है विद विंग्स, परों वाला, ठीक है। सो बेसिकली इमाम हुसैन के घोड़े को दोनों तरफ से इतने ज़्यादा तीर मारे गए थे कि दूर से देखने में ऐसा लगता था कि उसके दोनों जो रिब्स हैं, साइड्स हैं, लेफ्ट एंड राइट, उसके ऊपर इतने ज़्यादा तीर लगे हुए थे कि वो शेडो में लगता था दूर से कि शायद ये इसके विंग्स हैं। सो दैट इज़ राइट, वॉज कॉल्ड जुलजनाह। Women of Prophet's family, they were taken to Damascus and then they were released. और उसके बाद फिर कहते हैं कि जब Damascus से इन लोगों ने जो journey करी, travel किया मदीना की तरफ, उसके बीच में फिर इन्होंने पूरी दुनिया को बताया इसके बारे में कि इमाम हुसैन के साथ क्या हुआ है, जुल्म हुआ है। तो इस पूरे रास्ते में जगह जगह, हर गांव, हर गली, हर मोहल्ले, हर शहर में रुक कर इन्होंने women of Imam Hussain's family ने बताया कि ये हमारे बाप के साथ और हमारे खानदान के साथ जुल्म हुआ। वरना तो आपको पता है गवर्नमेंट तो पूरी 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 हिस्ट्री को चेंज कर सकती है, ठीक है। तो यजीद कुड हैव म्यूटिलेटेड द हिस्ट्री, लेकिन दीज वेमेन ऑफ इमाम हुसैन फैमिली, इन्होंने एक एक जगह जाके करबला की ट्रू स्टोरी लोगों को बताई और यहीं से मजलिस का जो कॉन्सेप्ट है वो निकलता है। सो दिस वॉज अ शॉर्ट रिविजन वीडियो ऑफ इमाम हसन एंड इमाम हुसैन। Stay tuned for more videos. Allah Hafiz.